बहुत समय पहले की बात है। एक छोटा सा तोता जंगल में रहता था। वह तोता बहुत चतुर और समझदार था। उसकी आवाज बहुत मीठी थी और वह बहुत सुंदर बोलता था। वह अपने आसपास के पेड़ों और अन्य जानवरों से हमेशा बातें किया करता था। एक दिन एक शिकारी जंगल में आया। उसने तोते की सुंदर आवाज सुनी और उसे पकड़ने का निर्णय किया। शिकारी ने एक पिंजरा लगाया और उसमें अनाज भर दिया। तोता अनाज देखकर पिंजरे के पास आया। उसे शक हुआ कि यह किसी खतरे की निशानी हो सकती है, लेकिन भूख के कारण वह पिंजरे में घुस गया। जैसे ही तोता पिंजरे में घुसा, शिकारी ने पिंजरे का दरवाजा बंद कर दिया। तोता फंस गया। उसे बहुत दुख हुआ और उसने सोचा, अगर मैंने पहले ही इस खतरे को समझ लिया होता तो आज मैं इस पिंजरे में बंद नहीं होता। शिकारी तोते को अपने साथ ले गया और उसे एक राजा को भेंट कर दिया। राजा को तोते की आवाज बहुत पसंद आई और उसने उसे अपने महल में रख लिया। लेकिन तोता अब भी उदास था। वह खुले आसमान में उड़ने की आजादी को याद करता था। कुछ समय बाद राजा ने देखा कि तोता खुश नहीं है। उसने तोते से उसकी उदासी का कारण पूछा। तोते ने कहा, राजन, मैं यहाँ आपकी सेवा में खुश हूँ, लेकिन मैं अपनी आजादी को खो चुका हूँ। अगर मैंने पहले ही समझ लिया होता कि पिंजरे में जाने से मैं आजाद नहीं रह पाऊंगा, तो मैं कभी पिंजरे में नहीं जाता। राजा ने तोते की बात समझी और उसे फिर से जंगल में छोड़ दिया। तोता फिर से आजाद हो गया और उसने प्रण किया कि वह अब कभी भी ऐसे किसी लालच में नहीं फंसेगा।